V says V, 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 and W says W, W, W. Hello, so today we are going to learn sounds of V and W. Hello friends, so we are learning the difference in sounds of V and W. V says V, V. आपका नीचे का होंठ थोड़ा सा अंदर की ओर जाता है और थोड़ी सी हवा बाहर आती है। व, व, व। और जब आप W का साउंड बोलते हैं, W का साउंड होता है व, व। आपके दोनों होंठ गोल होते हैं और गोल होकर बाहर आते हैं। व, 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 व। इस तरह से व, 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 व। Wind, water, valley, vest, वेस्ट एक जैकेट होता है जो कोट के नीचे पहनते हैं, वेस्ट। और डायरेक्शन होती है वेस्ट, वेस्ट। हमें पता है ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ। तो ये है डिफरेंस इन द साउंड ऑफ वी एंड डब्ल्यू। वाइपर, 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 वाइपर। Thank you.